मैं एक जगह बैठा हूँ। कहाँ बैठ गया? हमसे पहले उतर गया यार। मैंने ना वीडियो बंद कर दी थी एकदम से। मुझे याद आ रहा है यार, वीडियो तो ऑन ही नहीं करी, तो मैंने वीडियो ऑन करी। चलो 6x मिल गया। Marked a location. अरे यार इसके सामने से नहीं उठा। Watch out. कैसे? अब मेरे को किल मिल गया। हुए गन मिली मेरे को। वो बटे 2 6 6 एक 6 एक जगह करते ही प्लीज। मैं तो अपने भाई को दूंगा। अबे एक ही 6x है। मैं कह रहा हूँ 2 6x मेरे वाला 6x मेरे को ही दिखा दिया। हमने लगा कि 2 6x मिल गया। ये 2 3 4 नंबर ने डरा दिया भाई साहब जी। 4 नंबर लूट दे दे बेटा। Watch out. नहीं बेटा, नहीं चाहिए। नहीं चाहिए। हाँ नहीं चाहिए। ऐसे कि लगा जैसे बंदा उतरा। Watch out. हल्की हल्की वो आई थी ना लाल पैराशूट। मेरे में नहीं आया था। पैराशूट तो नहीं आया, आवाज हल्की से ऐसा लगा जैसे पैराशूट की थी। मेरे में पैराशूट। ये तो मुझे तेरी बंदा कौन से मार रहा है? Watch out. हाँ नहीं। Let's go. Marked a location. क्यों मैं कर नहीं सकता? बेटा इंजीनियर है। हाँ अंश साइंटिस्ट से पंगा नहीं लेना। ओके खुल जा बेटे, खुल जा। इलेक्ट्रिक हाँ मेरे पास है सिस्टर। ये ले चाहिए ले। बाब रेड डॉट है। राजा स्क्वाड आ जा, हम पे लेंगे तुमको। अरे नेट मारा किसी ने। जल्दी आ, स्क्वाड आ जा। आ जा स्क्वाड आ जा। Marked a location.
वो भाई साहब मैंने क्या ही सीन रिकॉर्ड किया। ओ भाई साहब नहीं, 4 नंबर डाचे लेकर आजा भाई। अरे माइक तो करेगी। 4 नंबर भाई डाचे लेकर आजा हमारे पास, हमको भी बिठा लियो। अंतर कोई वाली वीडियो दिखाऊंगा, इसमें बहुत अच्छी चीज रिकॉर्ड करी है मैंने। Watch out! क्या ना पीछे मकलेरियन जा रही है। Help! 4 नंबर वो मकलेरियन जा रही है। Watch out! वो मकलेरियन जा Watch रही है। out! चलो उधर चलो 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 फुल स्पीड में। अबे गई है, मेरे को पता है ना मकलेरियन गई है। वो देखो वो रोक भी ली, उसने रोकी। वो देखो Watch out! मैं 100% श्योर हूँ। वो देखो मकलेरियन जा रही, देख रहा, देखा देखा। हाँ बेटा हमको हमारी नजर बहुत तेज है, मैं देख लिया। मैंने पेटी लूट के बनाया उसके, और वो देखो जा रही है। अरे क्या मेरा बैठ बंदा भाग गया। बूस्ट में नहीं भागूंगा ना, पेट्रोल उतना ही खत्म हो जाएगा। Marked a location. मैं तो बाइक ले रहा हूँ, इसमें पेट्रोल नहीं। आजा आजा फिर। किधर गया, किधर गया बताएगा? पूरा बंदा क्लियरिंग वाला भी है इधर। आगे मार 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 मार। अरे मेरे को क्या पता था यार, उतर जाना वापस। आना 3-3 बंदे, मजा आएगा मारने में। तभी तो फट्टुओं के साथ नहीं खेलता मैं, मेरा मैच ऐसे ही खराब हो रहा है। अब तो नहीं खेलूंगा मैं। यहाँ 2 लोग, 2 वाली बाइक पे 3 बंदे बैठेंगे ना। है तू भी एक नंबर नहीं है। है ना, पूरा चूतिया ही रहेगा। ले बेटा मोम को मुझे ले ले, अंदर ही अंदर। मार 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 इधर। Watch out! अंदर वो देख, हाँ Watch out! मार मार अंदर ही मार, अंदर ही देख। आ तेरे पास मार इसे मार। अभी नहीं आ रहा, अभी मेरी हेलो हो रही है। जल्दी यार, जल्दी नीचे कूद जा, स्मोक करके नीचे कूद। मतलब स्मोक नहीं होता, ऐसे कूद जा। दे दे दे, खत्म। ऐसे मारते हैं बंदे। मैंने उसको लो भी कर दिया था वैसे, जिसका भी तूने मारा पता है। मैंने लो कर दिया, मेरे को लग ही रहा था तू मार ही देगा। मैंने उसको फिर भी लो कर दिया था। I need a side scope. Help! बैग चाहिए, बैग लिया अल्लाह।
यार देख निकल जोन में। तेरी किल कितने हैं वैसे, कितने किल है? मेरे 4। मैं वही मैं कहूँ यार, क्यों निकल रहा है? तू आ यार जल्दी। रीजन निकल। ना, तू आ मकलीगन से, मैं ऐसे ही जा रहा हूँ। हाँ जल्दी। बैठा लिया उसको। अबे यहीं रोकूंगा 4 नंबर के पास ही। अबे क्या है बाइक अपने आप ही मुड़ गई। एक बन जाएंगे हम। अबे तो ये कैसे हाँ छोटा है ना। दे दिया एक बंदे को तो मैंने। सामने वाले सारा जो हमने पर में बंदे हैं। हाँ स्नेक क्यों की तरह लेटा हुआ है बंदा भी। अच्छा हुआ तो मेरी नजर पड़ गई। चलो देखो ये देखो ना, ये लेटा आराम से कार के पास। Marked a location. इधर लेटा हुआ था वो, किसी कैसे पहुंच गया। स्क्वाड वाले ने बनाई है, देख फायरिंग आ रही थी अभी उधर से। अरे भाई उस वाले घर में है वो जहाँ पे मुझे मारा है। हाँ भाई पता है नहीं कि बंदा बताया अच्छा एक ही बंदा बचा है तो आजा आजा। अंस अपनी मकलेरन जो भी अभी गाड़ी लाए वो कहाँ है तेरी? हाँ है अच्छा। Watch out! तू गेट इन में बैठ जल्दी जल्दी गेट इन में बैठ, मैं मार दे सकता। गाड़ी में आ गई क्या? कौन बोलते साला बंदा सुधरा, मैंने तो देखा ही नहीं है इन्हें। हरामी बंदा। Victory belongs to us. ऐसे We're the best. We are number 1. Yeah boy